मलगी खाली थी, सोचा 1 साल में 1 करोड़ कमाने का मौका आ गया। फोन करके वेफल्स की दुकान डालना है बोल दिया। तो साला बहुत नीच आदमी रहे। परसों वो बाजुक वालों को पुराना रोखा देके आया था, नहीं वो आंटी फोन करे थे, एक बार घर कने आके जाओ बोले। जाके क्या हुआ, आंटी बोलते कि रोखा फेंक के हमारे मुंह पे। घर में फ्रिज खराब हो गई थी, वॉशिंग मशीन वाले को फोन करके फुल बातें करा। साले मैं इतने रील्सा बना रहा हूँ फिर भी मेरे से कोई भी नहीं मिल रहे थे। मैं जाके सबसे मिल लिया, सेल्फियां भी ले लिया उन लोगों के फोन में।